फ्रेंड्स, आज मैं आपको आप देख सकते हैं बहुत ही तेज़ इधर आंधी आया हुआ है और मौसम भी बिल्कुल बारिश जैसा हुआ। आप बादल देख सकते हैं, पूरा बादल बना हुआ है यहाँ पे। अब कब बारिश आ जाए इसका कोई भरोसा नहीं है। और आंधी भी बहुत तेज़ आ गई है यहाँ पे, आप देख सकते हैं बहुत तेज़ आंधी, पानी भी आने की संभावना है। ये देखिए मेरा ये अमरूद का पेड़ कैसे यही